है एपिसोड को। फैक्ट नंबर 1, क्या आप सभी को ये पता है कि वेनस ही ऐसा प्लेनेट है, जी हाँ, वेनस ही एकमात्र ऐसा प्लेनेट है जो कि क्लॉकवाइज रोटेशन करता है। फैक्ट नंबर 2, जैसे कि आप सभी को पता है कि दुनिया में सबसे बड़ा जीव जो है वो ब्लू व्हेल है और उसका दिल भी बहुत बड़ा है। वैसे में क्या आप सभी को ये पता है कि एक ब्लू व्हेल की धड़कन, जी हाँ, आप ब्लू व्हेल की दिल की धड़कन को 2 माइल्स दूर से भी सुन सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, आप लोग दिन में कभी ना कभी तो हम करते ही होंगे, बट क्या आप सभी को ये पता है कि अगर आप अपने नाक को बंद कर ले तो आप हम नहीं कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे अभी ट्राई करके देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 4, क्या आप सभी को ये मजेदार फैक्ट्स पता है कि जब भी हम लोग ऑक्सीजन अपने शरीर में लेते हैं तो 20% ऑक्सीजन तो हमारा ब्रेन ही यूज कर लेता है। फैक्ट नंबर 5, क्या आप सभी को पता है कि जब नया एक बेबी बॉर्न होता है तो उसकी जो आंखें होती है वो काला नहीं बल्कि ब्लू कलर की होती है। फैक्ट नंबर 6, क्या आप सभी को ये पता है कि हमारे शरीर का सबसे लंबा पार्ट कौन सा है? अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं कि स्मॉल इंटेस्टाइन, जो कि नाम से स्मॉल है लेकिन हमारे शरीर के अंदर सबसे बड़ा पार्ट है जो कि 6.5 मीटर लॉन्ग है। फैक्ट नंबर 7, आपने हर जगह तो देखा होगा कि ज्यादातर क्लॉक्स में 10:10 दिखाया जाता है। ऐसा क्यों? जबकि 9:15 भी दिखाया जा सकता है या फिर 3:45 भी। तो ऐसा इसलिए नहीं दिखाया जाता क्योंकि ऐसा करने से कंपनी का जो लोगो होता है या फिर कंपनी का नाम होता है वो अच्छे से नहीं दिख पाता। अगर 10:10 अगर क्लॉक पे सेट रहे तो कंपनी का नाम अच्छे से दिखाई देगा। लेकिन अभी आप सोच रहे होंगे कि 8:20 पर भी ये किया जा सकता है, लेकिन 8:20 पर ये किया जाएगा तो एक सैड जैसा इमोजी बनेगा जो कि अच्छा नहीं लगता है, लेकिन वही 10:10 पे एक स्माइली जैसा फेस बनता है। फैक्ट नंबर 8, क्या आप सभी को ये पता है कि हमारे अर्थ का एकमात्र नेचुरल सैटेलाइट जो कि मून है उसका वजन कितना है? अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं कि हमारे मून का वजन 81 अरब टन है, जो कि काफी ज्यादा होता है। फैक्ट नंबर 9, क्या आप सभी को ये पता है कि जब आप छींकते हैं या फिर जब आप खांसते हैं तो जो हवा आपके मुंह से निकलती है वो कितनी स्पीड से निकलती है? अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता दूं कि जब आप खांसते हैं तो हवा आपके मुंह से लगभग 50 माइल्स पर आवर की स्पीड से निकलती है, लेकिन वही जब आप छींकते हैं तो हवा आपके मुंह से लगभग 100 माइल से भी ज्यादा की स्पीड से निकलती है। फैक्ट नंबर 10, क्या आप सभी को ये पता है कि मार्स प्लेनेट का वजन कितना है? अगर आप सभी को नहीं पता है तो मैं बता दूं कि मार्स प्लेनेट का मास 6.39 × 10⁻23 kg है, जो कि काफी ज्यादा होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।